श्रीराम्स आईएएस सर्विंग द नेशन सिंस 1985 अब ऑफलाइन हो या ऑनलाइन वी आर द लाइफलाइन। हेलो एंड नमस्ते, मेरा नाम है डॉक्टर दीपा नेतार, आपका स्वागत है टू द न्यू एपिसोड ऑफ अराउंड द वर्ल्ड लास्ट वीक। जो बच्चे मेरे साथ नए जुड़ रहे हैं तो उनके लिए एक ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग की ये सीरीज है क्या। इस सीरीज में हम जो जियोपॉलिटिकल इवेंट्स लास्ट वीक हुए थे उसको एक प्रॉपर यूपीएससी पर्सपेक्टिव के साथ समझेंगे, उसके साथ साथ एक ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग भी रखेंगे ताकि जो जिग्सो पजल्स हैं, क्योंकि क्या होता है हर हफ्ते कुछ छोटी छोटी चीजें होती हैं, जब हम उसको एक दो महीने बाद देखते हैं तब पूरा क्लियर इमेज समझ में आता है। कई बार तो आपको सालों के बाद पता चलता है कि वो छोटा सा खबर एक्चुअली में क्या इम्पैक्ट लेके आएगा इन जियोपॉलिटिक्स। तो इसीलिए हम पूरे लास्ट वीक में जो भी जियोपॉलिटिकल इवेंट्स हुए थे उसको एक कॉम्प्रिहेंसिवली समझेंगे कि क्या कौन सा मेजर प्लेयर्स था, उसके पीछे क्यों हुआ और इस पर्टिकुलर इवेंट को हमें कैसे समझना है इन द लार्जर गैम्बिट। और जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं, सो वेलकम बैक टू द एपिसोड ऑफ लुकिंग एट ऑल द जियोपॉलिटिकल इवेंट्स ऑफ लास्ट वीक। एंड एज यूजुअल आई विल कीप टेलिंग यू कि क्या कहाँ पे ये आपको ज्वाइन करना है एंड हैव एन अंडरस्टैंडिंग फ्रॉम द यूपीएससी। नाउ फर्स्ट बिग न्यूज was the de-escalation that happened between India and China, disengagement that happened in certain places across the line of actual control, right? Line of actual control में क्या हुआ था? सबसे पहले तो ये meeting हुई कहाँ पे थी? ये हुई थी 2024 के जो BRICS summit थी उनके sidelines में। हमारे प्रधानमंत्री और Xi Jinping, that is the Chinese leader met. And both of them decided that there will be a disengagement in certain points across the LAC, especially in the northern sector pe aayega, right? So you already know, if you talk about the LAC, there is eastern sector, the middle sector and the western sector, also known as the northern sector. Now in that sector, teen major highlights hain, teen major points of contention tha. क्या क्या था? एक तो आपका देपसांग प्लेन्स है, राइट ना? देपसांग प्लेन्स के नीचे गलवान वैली आता है, उसके बाद आपका पैंगयोंग, सो उसके बाद आपका आता है दिनचोंग। ना ये जो लाइन है, यू शुड नो दीज नॉर्थ थ्रू साउथ, बिकॉज यूपीएससी लव्स टू आस्क क्वेश्चंस कि प्लेसेस इन न्यूज में यू शुड हैव नॉर्थ टू साउथ करो, साउथ टू नॉर्थ मार्क करो, सो यू शुड नो वेयर दी फर्स्ट नॉर्दर्न प्लेन, अगर हम पॉइंट बात कर रहे हैं अक्रॉस द एल ए सी। आई एम कॉन्स्टेंटली सेइंग इट इज द एल ए सी बिकॉज देयर आर टू मोर लाइंस दैट कम इन, विल कम टू दैट। सो इफ यू टॉक अबाउट द एल ए सी, यू गोना हैव दौलत बेगुल्दी, देन यू हैव देपसांग प्लेन्स, गलवान वैली, देन यू हैव द हॉट स्प्रिंग्स, पैंगयोंग सो, देन यू हैव दिनचोंग। टू प्लेसेस वेयर देयर वॉज अ डिसएंगेजमेंट वॉज द देपसांग प्लेन एंड दिनचोंग, राइट? नाउ As I said, there are two more lines involved here. One is, of course, which two lines, guys? Johnson line and McDonnell-McCartney line, right? So the Johnson line is something that the Indian side follows, which is basically this black line, right? This is what India says is the actual border between India and China. While there was another line called the McDonnell-McCartney line, which is somewhere situated here, which China says is the right line. Now, the difference between these two lines is basically Aksai Chin area. But in 1962 and then subsequently later, China kept pushing it. And today we have the line of actual control, which is neither the Johnson line nor the McDonnell-McCartney line. It's neither of them. China has moved far inside the Indian territory. But we still call this line of actual control. Now, Aksai Chin is also known as China occupied Kashmir, right? Or you can say it's an illegally occupied territory by China and everything. Now, when you talk about this line, you already know that there was an escalation between India and China in Galwan Valley. And since then, the border has been very, very, I'll not use the border, but the so-called line of actual control has been very, very tensed, right? Now with this final talks and everything, they have agreed to disengage. The disengagement has taken place. Now what is India doing? That is also important to know. Okay, disengagement to ho gaya hai.
क्या इसका मतलब है कि बॉर्डर्स रिजॉल्व हो चुकी हैं? नहीं हुई हैं, बॉर्डर टॉक्स अभी भी चल रही हैं। सो द बॉर्डर टॉक्स आर स्टिल कंटिन्यूइंग, दे हैव नॉट बीन पुट ऑन अ पॉज। इंस्टेड बोथ द साइड्स आर इंक्रीजिंग द पेट्रोलिंग इन एरियाज जहां पे इंडिया पहले पेट्रोल नहीं कर पा रहा था बिकॉज चाइना ने इंकर्शन किया था वहां पे, बिकॉज चाइना हैज विथड्रॉन वहां पे इंडिया हैज स्टार्टेड पेट्रोलिंग, बट साइड बाय साइड इंडिया हैज यू नो स्लोली इंक्रीज्ड इट्स मिलिट्री प्रेजेंस इन दिस रीजन नाउ, व्हिच बेसिकली मींस दैट दिस डिसएंगेजमेंट एंड द इंक्रीज पेट्रोलिंग वुड मीन हाइटेंड सेंस ऑफ टेंशन। इसका मतलब ये नहीं है कि बॉर्डर प्रॉब्लम रिजॉल्व हो चुकी है, ये हुआ है कि हाँ देर इज अ सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस, देर इज अ यू नो व्हिच इज कॉल्ड द सीबीएम कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर, ये हुआ है जरूर, बट बिकॉज ऑफ एक्सेसिव पेट्रोलिंग एंड नाउ इंडिया इज ऑल्सो गोइंग टू स्टार्ट बिल्डिंग रनवेज एंड ऑल काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर ताकि अगले बार ये ना गलती हो, इससे क्या होने वाला है? टेंशन बढ़ेगा, और टेंशन बढ़ेगा तो इंडिया चाइना के बीच में इश्यूज आगे भी आ सकती हैं। सो डोंट थिंक दैट दिस डिसएंगेजमेंट इज अ साइन ऑफ इंडिया चाइना रिज्यूमिंग इट्स प्रीवियस रिलेशंस, नहीं है ये, इट्स जस्ट अ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर, सीबीएम लिखना है इसको, एंड दिस इज डेफिनेटली अ साइन जहां पे पॉलिटिकल विल जरूर है कि बोथ द कंट्रीज शुड कम टुगेदर एंड एंगेज, बट इट डज नॉट इंडिकेट दैट बोथ ऑफ देम आर लुकिंग एट अ पीसफुल रिलेशन एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। आगे बढ़ते हैं, the other news that was there, big news was the floods in Valencia kahan pe hai? Spain mein hai. Now what is important is not the location of Valencia but the kind of depression that caused the flooding. Okay, so from the prelims perspective you should know what is Dana, that is depresión aislada e nivel altos, English mein spelling ke wajah se pura ekdam pronounce kar lena, koi issue nahi hai, and what exactly it did was that there was इस साल कुछ ज्यादा ही high temperatures थी over the Mediterranean Sea, and because of the high temperatures of Mediterranean Sea there was of course cool air from the higher altitudes and the clouds got stuck in one particular position above Valencia, led to a huge rainfall in this area leading to a flood. ये याद रखना है कि exactly है क्या, ठीक है? So this is something you need to remember from the prelims perspective. Let's move down to the next news. Now this news has also been kafi halchal chal raha hai is pe bhi ki North Korean soldiers are going to fight for Russia. But uske piche aur ek kahani thi, choti si news thi, right? Jo again if I'm sure aapne padhi nahi hogi kyunki aapne ye dekha hoga ki North Korea ke soldiers ja rahe hain Russia mein ladne ke liye. But jo news important hai wo ye hai कि नॉर्थ कोरिया और रशिया के बीच में बातचीत चल रही है टू डेवलप मोर एंड मोर एडवांस्ड न्यूक्लियर आर्सेनल्स। सो नाउ रशिया एंड नॉर्थ कोरिया टॉकिंग अबाउट कोऑपरेशन ऑन न्यूक्लियर एबिलिटी। तो यू ऑलरेडी नो दैट साउथ कोरिया कम्स अंडर द न्यूक्लियर अम्ब्रेला ऑफ अमेरिका, लास्ट ईयर ही दे हैव साइंड अ ट्रीटी ऑन दिस, राइट? आई हैव ऑलरेडी टॉट यू दिस। सो बिकॉज ऑफ दिस निगोसिएशन South Korea does not have any nuclear weapons of its own. But if North Korea launches one nuclear weapon against, let's say, South Korea, 82 nuclear arsenals are aimed at North Korea by the US. 82. Now, that basically means North Korea needs more nuclear support. Isiliye Russia ke saath baatcheet shuru ho chuki hai. Now, cooperation does not come easy when you deal with Russia. So, on one hand, you're talking about nuclear cooperation. On the other hand, aapko ye jo news mil rahi hai ki North Korean soldiers have gone to Russia to fight. But gaye kyun hain ye log? Sabse pehle obvious question hai. Ye to samajh mein aa raha hai ki chalo theek hai, they need to go and fight with Russia. But gaye kyun hain aur kis liye? What is the purpose for it? Right? So the main agenda is to get back the Kursk area, jo is kuch mahine pehle hi Ukraine ne ऑक्यूपाई कर लिया है, विच वॉज वेरी सरप्राइजिंग क्योंकि हमें लग रहा था यूक्रेन बैकफुट में है। जिस तरीके से डोनेट्स और लुहांस्क एरिया, जिसे डॉनबास एरिया कहते हैं, उसको रशिया ने कैप्चर किया है, तो इट वॉज वेरी सरप्राइजिंग दैट लड़ाई जहां से हो रही उससे
नॉर्दर्न डायरेक्शन में यूक्रेन ने इंकर्जन करके हुए कुर्स्क एरिया को ऑक्यूपाई किया हुआ है। अब उसको वापस तो लेना ही है। अब लॉजिक समझते हैं यहां पे कि लेना क्यों है वापस, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप अब पावर में आ चुके हैं और अब डोनाल्ड ट्रंप क्या चाहेगा, वॉर को खत्म करना। वॉर को खत्म करना ऐसा तो आसान नहीं होता है, बैठा दो दोनों को, स्कूल डेज तो है नहीं, राइट? क्या करोगे आप बोलोगे जो स्टेटस क्वो है उसको मेंटेन किया जाए। अब अगर स्टेटस क्वो मेंटेन होगा, दैट इज जो जहां पे है वो वहीं पे रहे, इसका मतलब क्या होगा कि डॉनबास एरिया तो आ गया रशिया के पास, बट ये कुर्स्क एरिया रह जाएगा यूक्रेन के पास। ये रशिया तो होने नहीं देगा, ये प्यूतिन तो होने नहीं देगा, तो ऑब्वियस बात है दैट देयर विल बी अ सडन एस्केलेशन जो रशिया करेगा, ताकि ये कुर्स्क एरिया रशिया के पास वापस आ जाए और जनवरी 2025 तक स्टेटस को फेवरेबल बन जाए रशिया के लिए। इसी वजह से नॉर्थ कोरिया के सोल्जर्स आने लगे हैं, लार्ज नंबर ऑफ देम हैव कम इन एंड दे आर सो कॉल्ड रेडी फॉर इन्वेडिंग एंड गेटिंग बैक कुर्स्क। ग्राउंड इन्वेजन की बात हो रही है, हैंड टू हैंड फाइटिंग की बात हो रही है। क्यों? क्योंकि दो चीजें हैं यहाँ पे। एक ये है, ये मैंने पहले भी समझाया था कि जब यूक्रेन ने जगह को इन्वेड किया था, ऑक्यूपाई किया था, इमीडिएटली बाद उन्होंने समथिंग कॉल्ड द ड्रैगन्स टीथ बैठा दिया। व्हाट इज ड्रैगन्स टीथ? ड्रैगन्स टीथ आर बेसिकली कॉन्क्रीट पिलर्स जो जमीन पे बनाया गया है, तो कोई टैंक मूवमेंट ना हो पाए। तो अब क्या है कि आप एरियल कर सकते हो या ग्राउंड डिप्लॉयमेंट करोगे जहां पे सोल्जर्स इन्फेंट्री जाएगी। एरियल करने में ऑलरेडी दोनों के बीच में चली रही है एरियल वॉरफेयर, उससे रशिया कोई जीत नहीं रहा है। दूसरी तरफ पे आते हैं तो ग्राउंड डिप्लॉयमेंट जरूरी है, इन्फेंट्री की जरूरत है, यू नीड सोल्जर्स एंड नॉर्थ कोरिया सोल्जर्स आर राइट देयर, राइट? तो लुक एट द लार्जर पिक्चर, रशिया नॉर्थ कोरिया कमिंग टुगेदर, नॉर्थ कोरिया को कुछ चाहिए इसीलिए नॉर्थ कोरियन सोल्जर्स रशिया में है। रशिया क्यों कर रहा है इसको, इसको आप लार्जर स्कोप में समझो, राइट? अब इसको आप समझोगे तो अब तब समझ में आ जाएगा कि क्यों आज प्यूतिन ने डोनाल्ड ट्रंप ने प्यूतिन को फोन करके कहा है कि भाई डोंट एस्केलेट द वॉर, जस्ट स्टे काम। बट प्यूतिन का क्या है कि भाई हम कुछ नहीं करने वाले हैं, बट अगर यूक्रेन ने कुछ किया तो हमें तो डिफेंड करना ही पड़ेगा। और ये क्यों करना है? क्योंकि कुर्स्क वापस लेना है, स्टेटस को डिक्लेयर हो जाएगा, ट्रंप बोलेगा बस खत्म करो, बातचीत करते हैं, 24 घंटे में आफ्टर ऑल वॉर खत्म ही करना है, एंड थिंग्स विल बी फेवरेबल फॉर प्यूतिन। आते हैं नेक्स्ट न्यूज पे। नेक्स्ट न्यूज इज अबाउट रशिया मिलिट्री टारगेट्स, जो लास्ट एक हफ्ते में कॉन्स्टेंट टारगेटिंग हुई है एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ यूक्रेन पे। अगेन ये एक तरीका है जिसके थ्रू में आप डायरेक्ट वॉर नहीं कर रहे हो। व्हाट आर यू डूइंग बेसिकली? आप ये इंश्योर कर रहे हो, क्योंकि विंटर्स आ रहे हैं, अगेन लार्जर पिक्चर देखोगे विंटर आ रहा है, और अगर आप एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट करते हो तो यूक्रेन कहां से लेगा एक्स्ट्रा एनर्जी? लोगों को तो चाहिए एनर्जी, दे नीड हीटर्स एंड थिंग्स लाइक दैट, तो कहां से आएगा? आप यूरोप से लोगे, यूरोप के पास कहां से आएगा? पहले तो रशिया से खरीदते थे, अब ऑब्वियस बात है रशिया से तो खरीद नहीं रहे हैं जब से वॉर शुरू हुआ है, तो वो यूरोप कहां से लेगा? यूरोप विल बाय फ्रॉम द फ्रेंड्स ऑफ रशिया ऑब्वियसली। सो अगेन लुक एट द लार्जर पिक्चर, यू विल अंडरस्टैंड व्हाई दिस इज हैपनिंग राइट नाउ जस्ट ऑन द वर्ज ऑफ विंटर्स कमिंग इन। ओके, नेक्स्ट आते हैं इंडोनेशिया। दिस न्यूज इज फैंटास्टिक न्यूज, व्हाई? बिकॉज इंडोनेशिया में साल के बिगिनिंग में इलेक्शन हुए थे प्रेसिडेंशियल। जो प्रेसिडेंट नए बने हैं वो अक्टूबर से चार्ज लिए हैं, एंड ही हैज सेड दैट ही डज नॉट वॉन्ट इंडोनेशिया टू बी न्यूट्रल, बट इट ही वॉन्ट्स इंडोनेशिया टू बी वेरी। Now, what does this word mean? W-A-R-Y, very. It basically means that Indonesia is going to be, you know, is going to play defensive. Defensive ka matlab ye nahi hai ki isko neutral khelna hai. Hamesha hum baat karte hain to hum Philippines ko dekhte hain. Jab hum, you know, we look at Philippines versus China, South China Sea mein sabse zyada voice Philippines ka aata hai. But ab kya hone laga hai? Indonesia bhi dheere dheere apna dao khel raha hai. और कैसे खेल रहा है इंडोनेशिया? तो जो नए प्रेसिडेंट हैं वो गए विजिट पे चाइना के पास। दूसरा जो करने लगे हैं कि भाई रशिया के साथ एक नेवल ड्रिल किया, छोटी सी ड्रिल थी, सिर्फ चार शिप्स भेजी थी रशिया ने, बट अगेन इंपॉर्टेंट
पहला न्यू इंपॉर्टेंस क्या है कि भाई रशिया का प्रेजेंस, रशिया इज नाउ लुकिंग एट पार्टनर्स इन द साउथ चाइना सी. सो रशियन शिप्स आर इन द साउथ चाइना सी, बे ऑफ बंगाल के पास. ह्यूज डिफरेंस नाउ. सेकेंड थिंग, इंडोनेशिया अब चुपचाप नहीं बैठने वाला है. इवन दो वो अब वो न्यूट्रल गेम नहीं खेल रहा है, इट इज वेरी एंड ऑल ऑफ दैट, बट इट इज गोइंग टू बिल्ड बेसिस, इट इज गोइंग टू गो इनटू मोर एंगेजमेंट. और तीसरी चीज जो इंपॉर्टेंट है, इट इज गोइंग टू हैव अ से इन द एंटायर मैटर. वो चुपचाप नहीं रहने वाला है, क्योंकि जब भी हम बात करते हैं वी ऑलवेज टेक फॉर ग्रांटेड कि भाई सारे के सारे कंट्रीज एकजुट है. नहीं है, सिर्फ फिलीपींस की आवाज सुनाई देती है ये बात जरूर है, बट इंडोनेशिया ऑल्सो हैज अ मेजर प्रॉब्लम विद चाइना, बट इट इज ट्राइंग टू इंगेज विद चाइना इकोनॉमिकली सो एज टू बैलेंस आउट व्हाट इज हैपनिंग इन साउथ चाइना सी. Now that's a major move that most ASEAN countries are doing. Indonesia is also doing it with Russia. Right? So again, larger picture important hai. Aate hain next mein, Pakistan. Now this news is not important from the prelims perspective. It is not important from the GS perspective. But PSIR mein ek UN peacekeeping ka topic hai. To isiliye maine pick up zarur kiya hai. But it is more to do with the fact it's an interesting news. तो पाकिस्तान में रिसेंटली देयर वाज दिस इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ पीसकीपिंग ट्रेनिंग सेंटर्स हुआ था, उसमें एक मीटिंग हुई थी 28th कॉन्फ्रेंस, जहां पे जो COAS है, दैट इज द चीफ ऑफ जनरल स्टाफ असिम मुनिर, उन्होंने कहा कि भाई द वर्ल्ड शुड इंटरवीन एंड स्टॉप द एलिजेड वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स इन कश्मीर एंड पैलेस्टाइन. तो अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान का, यू नो, टॉकिंग अबाउट कश्मीर, पहले वो सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक स्टेट्स में करते थे, क्योंकि यूएन में वो कह नहीं पाते थे, इंडिया जवाब दे देता था, कहता था कि लुक एट द बलूचिस्तान इशू एज वेल. बट धीरे धीरे अब पाकिस्तान दूसरे जो साइडलाइंस या जो भी यूएन रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं या कॉन्फ्रेंसेज है, वहां पे भी ये बात शुरू कर चुका है. नाउ पीस कीपिंग की अगर हम बात करें तो ऑफकोर्स इंडिया इज वन ऑफ द लार्जेस्ट ट्रूप कॉन्ट्रीब्यूटिंग कंट्रीज, बट पाकिस्तान भी डिसेंट रूप कॉन्ट्रीब्यूट करता है. इट इज पार्टिसिपेटेड अराउंड 46 ऑपरेशंस में. अभी करंटली 2023 के नंबर्स के अकॉर्डिंग जाए तो 8 एक्टिव ऑपरेशंस में इन्वॉल्व है, बट इट इज स्टिल नॉट वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रूप कॉन्ट्रीब्यूटिंग कंट्रीज. इंडिया इज राइट. सो इवन इन दैट हायरार्की पाकिस्तान अपना एक नीच बनाने की कोशिश कर रहा है, टॉकिंग अबाउट ह्यूमन राइट्स वायलेशंस ऑफ कश्मीर एंड पैलेस्टाइन. राइट, बट अब कुछ ऑप्शन है नहीं. तो यूएन सेक्रेटरी जनरल फॉर पीस ऑपरेशन, उन्होंने कहा कि भाई वी थैंक पाकिस्तान एफर्ट्स एंड कॉन्ट्रीब्यूशंस टुवर्ड्स यूएन पीस कीपिंग. सो बेसिकली दे ट्राई टू नलिफाई द पॉलिटिकल स्टेटमेंट एंड से कि भाई यूएन पीस कीपिंग की बात करते हैं, पॉलिटिकल में नहीं जाते हैं, वो यूएन जीए या यूएनएससी में बात कर लेना आप लोग. सो दैट इज वेयर दिस वॉज मैनेज्ड. बट अगेन दिस इज द कॉन्स्टेंट रेटोरिक दैट पाकिस्तान लव्स टू ब्रिंग अप. ओके, next we come down to Trudeau, a big news that happened this entire last week, right? So what did happen? ye news kafi hafton se chal raha hai, so I'll just summarize it taki aapko pata chale ki exactly ho kya raha hai. So you all know that it all started from the G20 meeting jahan pe Trudeau ne sulk kiya tha, uske baad India pe ungli uthaya tha ki India is involved in killing of a Canadian citizen in Canada. एंड इसको लेके कई सारे हल्ला हुआ, इंडिया ने प्रूफ मांगा, तो इंडिया को कोई क्रेडिबल प्रूफ तो मिला नहीं अभी तक. बट फाइनली क्या होता है कि लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर एंड फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में दो बड़ी डेवलपमेंट्स होती हैं. एक डेवलपमेंट होता है कि जस्टिन ट्रूडो एंड हिज गवर्नमेंट बेसिकली पिन पॉइंट्स फिंगर टूवर्ड्स द इंडियन एम्बेसडर एंड कहते हैं कि वो पर्सन ऑफ इंटरेस्ट है इस पर्टिकुलर केस के लिए, जो निज्जर वाला केस है. इसके बेसिस पे इंडियन गवर्नमेंट इमीडिएटली एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट रिलीज करती है और कहती है कि भाई ये पॉसिबल नहीं है, यू आर ब्लेमिंग द इंडियन कंट्री बिकॉज आप एम्बेसडर में कर रहे हो, इज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ इंडिया. बट उस पूरे माहौल में एक थ्रेटनिंग सा एटमोसफियर आ जाता है, जिसकी वजह से द एम्बेसडर डज कम बैक टू इंडिया फॉर सम टाइम. दूसरा चीज जो होता है, 31st अक्टूबर में एक पब्लिक इवेंट में उनको डायरेक्टली पूछा जाता है, दैट इज जस्टिन ट्रूडो को डायरेक्टली पूछा जाता है कि भाई डज कैनेडा हैव एनी काइंड ऑफ
एविडेंट्री प्रूफ विच ही सेज नहीं है हमारे पास. हमारे पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं बट देर इज नो हार्ड एविडेंट्री प्रूफ. बेस्ड ऑन विच इंडिया ने फिर से वही कहा कि जब आपके पास प्रूफ है नहीं तो व्हाई आर यू गोइंग इनटू दिस. बट ट्रूडो बीइंग ट्रूडो ही इज मेकिंग थिंग्स वर्स. रिसेंटली जो लास्ट दो दिन में हुआ है दैट ही हैज सेड दैट देर आर खालिस्तानी सपोर्टर्स इन कैनेडा विच इज समथिंग दैट ही नेवर अग्रीड अपॉन अर्लियर बट फाइनली दो दिन पहले ही अग्रीड अपॉन विच अगेन हैज मेड थिंग्स वर्स बिटवीन इंडिया एंड कैनेडा. नाउ ऐसे बायलैटरल रिलेशंस जब वर्जन होते हैं उसका इम्पैक्ट क्या होता है? ऑब्वियस बात है दैट इट्स गोइंग टू इम्पैक्ट द फंक्शनिंग ऑफ द एम्बेसी, राइट? कॉन्सुलर सर्विसेज पे इम्पैक्ट होता है. हमें लगता है कि इट इज गोइंग टू इम्पैक्ट ट्रेड एंड अदर थिंग्स बट सबसे पहला जो इम्पैक्ट होता है वो एक्चुअली कॉन्सुलर सर्विसेज में होती है. वीजाज, ट्रैवल, ऑल ऑफ दैट, राइट? द सेकेंड इम्पैक्ट इज अब ट्रूडो क्या इलेक्शंस फॉर द नेक्स्ट कैनेडियन इलेक्शंस वो काफी दिन से डिले कर रहे हैं, वो आने ही वाला है. अब वहां पे ही हैज ओनली दिस कॉज टू होल्ड ऑन. हिज ओपोनेंट हैज बेटर कॉजेस. एंड जो अभी हाल ही में यूएस में हुआ है, जस्टिन ट्रूडो हैज रियलाइज दैट देयर इज अ वेव व्हिच इज सपोर्टिंग इकोनॉमिक ग्रोथ एंड ही इज नॉट गोइंग टू कम टू पावर. ये बहुत क्लियर हो चुका है. तो जाते जाते वो एक डिफिकल्ट सर्कमस्टांस दे के जाएंगे टू हिज नेक्स्ट टू द नेक्स्ट प्रेसिडेंट. अब इससे क्या होगा दैट द नेक्स्ट प्रेसिडेंट इज गोइंग टू कम एंड क्लीन द मेस, गोइंग टू टेक सम टाइम एंड ऑल ऑफ दिस इज गोइंग टू बेसिकली वर्जन द रिलेशन बिटवीन इंडिया एंड कैनेडा इन द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स कमिंग अप. व्हाई इज ही डूइंग दिस? क्यों कर रहा है वो? ही वॉन्ट्स टू विन. ही वॉन्ट्स द खालिस्तानी सपोर्टर्स टू गिव हिम द वोट. सो ही इज ट्राइंग टू गेट अट्रैक्ट दैट सेट ऑफ वोटर्स. बट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम he is not only dividing Canada but he's worsening the bilateral relations and he is becoming a mockery. With Donald Trump coming to power, he's going to become a mockery right now. So ye ek again major in news chal raha hai. I do see a question on India Canada relations. Agar ye aur badhta rehta hai ye news to I do see a question on India Canada relations in the upcoming exams as well. Okay, now the next news was of course clashes in the Hindu Sabha temple jahan pe pro Khalistani supporters and there was an attack and people came together to basically say that wo ye sahi nahi hai. Even Trudeau basically criticized the entire event and the Indian government basically said that the Indian diaspora has to be protected. Ye nahi ki bhai आप जिस तरीके से डिविजन क्रिएट कर रहे हो उसका इंपैक्ट इंडियन डायस्पोरा पे आए. सो दैट इज समथिंग दैट द इंडियन गवर्नमेंट हैज क्लियरली मेंशनड एंड हैज सेड दैट यू इमेजिन दैट कैनेडा हैज टू प्रोटेक्ट द इंडियन डायस्पोरा. इंटरेस्टिंगली एक साइड नोट पे था कि भाई हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर वॉज इन ऑस्ट्रेलिया एंड उस समय पर उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था टू ऑस्ट्रेलिया टूडे जिसको कैनेडा ने बंद कर दिया था. तो काफी हल्ला हुआ था अबाउट फ्रीडम ऑफ स्पीच and its and the repercussions of not allowing that particular interview to be broadcasted in Canada. But ye choti si news hai in this larger whole mess of relations that is happening right now. Bilaterally it's a mess but I do see that Trudeau is going to lose in some months. Tab tak he's going to keep worsening it. Okay, moving on to Hamas Fatah relations. Now again there are two different news that came in जो अगर आप साथ में पढ़ोगे तभी समझ में आएगा कि बिगर पिक्चर क्या है. तो एक न्यूज है कि कतर ने कहा है कि इट विल नो लॉन्गर होस्ट हमास ऑफिशियल्स इन दोहा. इट्स नो लॉन्गर गोइंग टू मीडिएट बिकॉज ऑफ द प्रेशर फ्रॉम द यूएस. दैट मींस हमास इज नो लॉन्गर गोइंग टू ऑपरेट फ्रॉम कतर. ऑन द अदर हैंड अगर आप एक और न्यूज देखते हो, इजिप्ट का न्यूज आया है क्या हमास फतह टॉक्स हो रही है. दैट मींस जहां पे कतर पीछे गया है इजिप्ट आगे आ गया है. और इजिप्ट का पॉइंट क्या है कि भाई हमास और फतह के बीच में बातचीत होने वाली है. क्यों? व्हाट इज द एजेंडा? पोस्ट वॉर गवर्नेंस को लेके, राइट? सो पोस्ट वॉर गवर्नेंस, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग टर्मिनोलॉजी बिकॉज वॉर खत्म होने के दिख तो अभी तक दिख नहीं रहा है. बट अगर खत्म भी होता है तो इसराइल क्या इसको अलाउ करेगा कि नहीं, इट्स अ डिफरेंट मैटर. बट वॉट इजिप्ट वॉन्ट्स इंटरेस्टिंगली इज दैट राफा बॉर्डर, आप अगर आप गाजा स्ट्रिप को देखते हो नॉर्दर्न साइड में जो बॉर्डर है क्रॉसिंग है उसे एरेज क्रॉसिंग बोलते हैं. एरेज क्रॉसिंग ओपन होता है इजराइल में. राफा क्रॉसिंग ओपन अप होता है साइनाई पेनिनसुला में.
और वहां पे इजिप्ट चाहता है कि राफा जो है वो उसका जो कंट्रोल रहेगा वो पैलेस्टीनियन अथॉरिटी के पास रहे. सो दिस इज व्हाट इजिप्ट वांट्स एंड दैट इज द एजेंडा व्हाई इजिप्ट इज होस्टिंग इट. सेकेंड, हमास और फतह का ये जो रिकंसिलिएशन है ऑलरेडी चाइना ने किया हुआ है. दे हैव कम टुगेदर बट नाउ द टॉपिक इज अबाउट द पोस्ट वॉर रिकंसिलिएशन. कहीं ना कहीं ऑफकोर्स यूएस का प्रेशर जरूर रहेगा ऑन इजिप्ट टू यू नो हैव अ प्रॉपर प्लान जो इसराइल को प्रेजेंट किया जाएगा और बोला जाएगा कि भाई इसके बेसिस पे रिकंसिलिएशन किया जाए और वॉर को रोका जाए. राइट, द सीज फायर प्लान की बात हो रही है, उस पर ही बात हो रही है. तो बाइडन डेफिनेटली प्रेशराइज जरूर करेगा टिल द टाइम यू नो ही हैज, बिकॉज अगर हम बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप, ही इज गोइंग टू कम इन जनवरी 2025 और उनके उसके बाद ही इज जस्ट गोइंग टू गिव अ फ्री हैंड टू इसराइल फॉर वट एवर एक्शन इट वॉन्ट्स टू डू. टिल दैट टाइम जो बाइडन वॉन्ट्स अ रेजोल्यूशन जल्दी जल्दी जो भी हो सकता है, एंड दैट इज द रीजन वाई यू डू सी दीज काइंड ऑफ मीटिंग्स हैपनिंग. Let's of course come down to Donald Trump's election result. My God, everybody was taken by surprise because sabko laga tha ki he is going to win, but nobody thought with such strong you know report card he is going to come out victorious. Sare ke sare 7 swing states ne unka samarthan diya hai. Uske alawa he also has the popular support along with the electoral college. So of course he came with the 47th US president. राइट नाउ उनकी कई सारे स्ट्रॉन्ग पोजिशंस हैं. अब इलेक्टोरल कैंपेन में जो उन्होंने बोला है और जो वो करने वाले हैं उसमें बहुत फर्क है. सो इफ यू वॉन्ट टू यू नो काइंड ऑफ प्रिपेयर फ्रॉम द एग्जाम परस्पेक्टिव, आई विल स्ट्रांगली अर्ज की जस्ट वेट एंड वॉच टिल ही इज इन पावर एंड ही टेक्स सम डिसीजंस. क्योंकि इलेक्शन के समय पर वो कुछ भी कह सकते हैं कि हम डिपोर्ट कर देंगे, बट डिपोर्ट करोगे कैसे? देर आर लीगल मैकेनिजम्स, राइट? हम 24 घंटे में वॉर खत्म कर देंगे कैसे? तो देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट इज गोइंग टू बी यू नो जो निटिग्रिटीज को सॉल्व करते हुए वो डिसीजन पे आएंगे. इट्स गोइंग टू टेक सम टाइम, बट यस, ही हैज डेफिनेटली मेड हिज पोजिशन वेरी क्लियर रिगार्डिंग इंक्रीजिंग टैरिफ्स. बट वो भी आई एम गोइंग टू सजेस्ट कि वेट एंड वॉच वो क्या करने वाले हैं, बिकॉज इट इज ऑल अबाउट बैलेंसिंग. कहना और करने में बहुत फर्क है. राइट, I'm going to come to one major point here, that is the isolationist point. Hamare external affairs minister ne kaha tha ki jo bhi power mein aaye, what is more important is ki US isolationist ho raha hai. So what does this mean? It basically means that ek samay pe US hegemon tha, right? Abhi bhi hai, but dheere dheere since Barack Obama's period, it is slowly disengaging with the world politics. And when you start disengaging with world politics, you do become isolationist. Now, the problem then is ki Donald Trump ki jo policies hain, wo bhi largely domestic in nature hain. He wants to tackle the domestic problems rather than external. External walls band karna hai unko. To is point of view se agar dekha jaye, to yes, America is becoming isolationist. Are we becoming multipolar because of this? ये डिस्कशन हम किसी और रेडियो में करेंगे, बट ऑफकोर्स कमेंट्स में जरूर लिखना कि डज यूएस बीइंग एन आइसोलेशनिस्ट मेक्स द वर्ल्ड अ मल्टीपोलर वर्ल्ड. आई वांट एन आंसर फ्रॉम यू गाइस. लेट्स कम डाउन टू म्यांमार नाउ. म्यांमार में भी लास्ट वीक काफी हलचल चल रहा था. द म्यांमार मिलिट्री वॉज डिफीटेड एट वेरियस प्लेसेज बाई द अराकन आर्मी विच इज द रेवोल्यूशनरी आर्मी, एंड ये बहुत सारे फ्रंट्स में लड़े जा रहे हैं. रखाइन स्टेट में लड़े जा रहे हैं जहां पे रोहिंग्या क्राइसिस ऑलरेडी था, अब रोहिंग्या क्राइसिस बहुत बड़ा हो चुका है. वर्ल्ड इज टॉकिंग अबाउट अ जेनोसाइड. एमनेस्टी इंटरनेशनल इज ऑलरेडी कॉल्ड इट अ जेनोसाइड. अपार्ट फ्रॉम दैट, इट इज ऑल्सो बीइंग कॉल्ड दैट नो द वर्ल्ड इज इग्नोरिंग अ ह्यूज यू नो हाउ अ सिविल वॉर इज लीडिंग टू वाइट और एथनिक क्लेंजिंग हो रहा है यहाँ पे. तो कई सारी चीजें वर्ड यूज किए जा रहे हैं. एंड हाल ही में इंडियन काउंसिल ऑफ वर्ल्ड अफेयर्स में 18 मेंबर डेलीगेशन भी आया था म्यांमार के मिलिट्री से, एंड देयर वाज अ डिस्कशन विद इंडिया इंडियन रिप्रेजेंटेटिव, जहां पे इंडियन रिप्रेजेंटेटिव ने क्लियरली कहा है कि जो इंडियन गवर्नमेंट स्टांस है वो ये है कि इट इज गोइंग टू बी द पीस प्रोसेस इज गोइंग टू बी म्यांमार लेड एंड म्यांमार ओन्ड. राइट, समथिंग दैट यू मस्ट हैव हर्ड ड्यूरिंग द अफगानिस्तान टाइम, जब हमने कहा था कि अफगान लेड अफगान ओन्ड. सिमिलरली ये भी हमने कहा है म्यांमार लेड म्यांमार ओन्ड.
So definitely we are going to be slightly away from it. But India is going to engage with all the stakeholders in this issue. We come to the second last news about it. Ab hali mein you also know ki Pakistan ke jo do shahar hai, ek hai Multan aur ek hai Lahore. The air quality index has gone over the roof. They are the most polluted cities in the world according to a Swiss air quality monitor. Now, of course, Pakistan will not take it aram se. So Pakistan has blamed India for this pollution. And in कहा है कि भाई लाहौर का जो स्मॉग है 30% is coming from Punjab. It is India that is causing the air pollution in Pakistan. So that's a new debate that is emerging about the air war. तो ये भी you should know air war क्या है, जहां पे पाकिस्तान ने blame किया है India को for the smog. Right? Is it important from the exam perspective? You can give it as an example. Nobody is going to ask you the exact details about it. We come to the last news which happened last week, which was China being aggressive. तो जहां पे Donald Trump का news आता है उसी समय पे एक छोटा सा news आता है ताइवान के newspaper में, जहां पे ताइवान के Ministry of National Defense ने कहा है 9th November में कि Chinese military activity बहुत ज्यादा बढ़ गई है. And they are saying that 12 PLA aircrafts, 5 naval vessels and 1 official ship has crossed the median line and entered into the territory of Taiwan. Now, what does that mean? क्या वॉर शुरू होने वाला है? नहीं यार, इतना आसान नहीं है वॉर शुरू होना. But yes, it does definitely mean that China is saying that Donald Trump को एक messaging जा रहा है, US को messaging जा रहा है कि भाई कुछ भी कर लो, tariff war कर लो, Taiwan पे कुछ मत बोलना. So it was definitely a messaging towards US or to the new incoming president that Taiwan is out of syllabus at this point of time. Nobody's going to talk about it or discuss it. It is called signaling in geopolitics, right? So nothing of that kind escalation nahi dikhega. It was more of a signaling. Will Taiwan be a hot topic in the upcoming days? Yes, especially with Elon Musk as the co-president. It will be, right? With this, we are going to come to an end to the first episode. Koi bhi doubt ho, you can connect with me on my Telegram or Instagram. And I'll definitely get back to you. Till then, take care. I'll see you on next Monday with the second episode. Bye. Sriram's IAS, serving the nation since 1985. Above line, Hoya Online, we are the lifeline.